सो अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू द न्यू व्लॉग। सो गाइस आ चुके हैं नवे व्लॉग के साथ, तो फ्रेश हो चुके हैं और अब जाने की तैयारी है हमारी नीचे, क्योंकि जैसा आप लोगों को पता है दानिश की गर्दन में जो प्रॉब्लम थी वो दवा से अच्छी नहीं हुई और ना ही मेरे हाथ की जो प्रॉब्लम है वो दवा से अच्छी हुई है। तो डॉक्टर ने तो ऑपरेशन का बोले थे, बट हम लोग ने तो करवाया नहीं और ना ही उनके पास दोबारा गए हम लोग। तो आज हम लोग जाने वाले हैं रुखसार दीदी और तनवीर भाई की क्लिनिक पर, क्योंकि वो लोग आप लोगों को पता है वो हड्डी के करते हैं। तो दानिश को बहुत मज़ा आता था। सुफियान ने और निदा ने हम लोग को आइडिया दिया, बोले वहाँ चले जाओ, वो अच्छा कर देंगे इंशाल्लाह से। तभी जा रहे हैं हम लोग अंधेरी उनकी क्लिनिक पर। तो जल्दी जल्दी तैयार हो जाओ, हो गए ना, तभी तुम्हारी गर्दन का टक टक फूटेगा, क्योंकि तुमको बहुत ज़्यादा मज़ा आती है, मुझे पता है। दुख रही है। अच्छा, ये ना चलते फिरते गाइस है ना, खुद से अपनी हड्डियाँ ऐसी ऐसी फोड़ती। मैं सब कंप्लेन करूँगी, रुको वहाँ पर जाके तुम्हारी। तो गाइस वहाँ पर जाते हैं, आप लोग को दिखाते हैं कैसा होता है क्लिनिक पे, और जल्दी जल्दी पहुँचना पड़ेगा। तो आइजल को छोड़ते हैं मम्मी के घर पर, वहाँ से जाते हैं हम लोग वहाँ पर। चलो चलो आइजल, घूमो घूमो, चलो टकलू। आज टकलू का पहला दिन है ना। चलो हाँ माशाल्लाह। चलो तो गाइस हम लोग निकल चुके हैं और यहाँ पर पूरी हालत हमारी डाउन हो चुकी है। बाल की हालत देखो, दुपट्टा कहाँ जा रहा है क्या जा, समझ में नहीं आ रहा है। हम लोग मैप लगा के घूम रहे हैं। तो हम लोग पहुँच चुके हैं फाइनली अंधेरी। ऐसे कमर अटक गई है मेरी। अच्छा कार लेके नहीं आना, तो 2 घंटे तक तो हम लोग अटके ही रहते। उधर ट्रैफिक इतनी है कि पूछो मत, इसलिए हम लोग निकल के बाइक पर फट पहुँच जाते हैं। वो तो बोल रही गंदे शक्ल के हो गए ना, अपन अच्छे तैयार होके निकले थे। तो गाइस फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं हाँ वो या क्लिनिक। चलो भाई साहब, क्या हुआ तुमको? रिक्शा ने क्या किया? यूटर्न मारा तो ब्रेक नहीं था, मेरे ख्याल में नहीं था। हाँ सब अब उसका भी इलाज कर दोगे। तो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं। तो यहाँ पर है तनवीर भाई, अस्सलाम वालेकुम। वहाँ पर रुखसार दीदी है, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हमारा हम लोग पेशेंट बन के आ चुके हैं आपके लिए। नहीं नहीं, हाँ पेशेंट बनने आ गए डायरेक्ट। तो दानिश का आज करना है आप लोग को इलाज। बहुत टाइम हो गया उनको सही नहीं हो रहा था, तो हम लोग सोचे आपके पास ही आ जाए। सुफियान निदा ने हम लोग को कंसल्ट कर दिए कि आप लोग के पास जो इंशाल्लाह बहुत अच्छा हो जाएगा जल्दी। हाँ कल ही हाँ लाउड बोलो भी। क्या तकलीफ है? मेरे को ना मुट्ठी में यहाँ पर घुमाने नहीं होता, मेरे जाती है, मेरे को एक मिनट में प्रॉब्लम है। मतलब 1 मिनट से हो रहा था, तो लोकल डॉक्टर का गया था, मेडिसिन लिया था, तो थोड़ा आराम हुआ। उसके बाद वापस से इश्यू होने लगा। नौसिन तो बोले 1 साल से तकलीफ है। 1 साल पहले भी हुआ था, बाकी मेडिसिन से मतलब अच्छा हो जाता था। फिर वापस से 2 महीने में 1 महीना उठा था। अभी जो उठा ना ये 1 महीना हो गया था, कभी सही नहीं हुआ। और क्या कुछ ट्राई किया, मसाज वगैरह ट्राई किया? सांस लो, छोड़ दो, सांस लो, छोड़ो। खुद से खोल के बैठा है कमरा, खोल के बैठा है कमरा। वो करते रहते घर पे, खुद डॉक्टर बनते हो। अपने फोन में रंगल बनना बहुत चला है आगे की। डॉक्टर किसको बोलते हैं? सही हो गई? हाँ नहीं सही हो गई समझो। ठीक है, अपन कैसा ना खुद से खोलते ना तो एक 60-70% का ही रेंज आता है। हाँ लेकिन किसी से खुलवाएंगे तो कैसा पूरा 100% एंगल भी सही रहता है ना, क्या एंगल लेके हाँ तो पूरा रेंज हो जाता है। हम खुद से कितना ही जाएंगे। मेरा इतना होता, मैं एक बार ऐसे ही कर रहा हूँ। ये यूट्यूब पे बहुत देखते हैं। मेरे को ना यूएसए वाले बहुत दिखता है, यूएस वाले की रील देख रहा हूँ, तो ये मेरे को कराना है, ये कराना है। आज पे जो हो रहा है एक्सपीरियंस। सांस लो, छोड़ो। थोड़ा दर्द आएगा, नहीं
खींचे ना पूरा महसूस लो हाँ मजा ही कहाँ से गया 2 इंच जितना हो। ऐसा थोड़ा गर्दन में से बाकी ये वाला दर्द सही हो गया। आराम आराम है तुम्हारा, अभी टाइम है। गाइस मेरा तो हो गया था, अभी नौसिंग का बारी है, नौसिंग को दिखा रहे हैं। अभी तो नहीं है, बाकी बहुत सो के उठो ना तो पूरा जाम हो जाता है बुखार में। अच्छा मसल स्टिफनेस ही हुआ है नॉर्मली थोड़ा फिजियो वर्क करेंगे उससे थोड़ा सूजन बैठेगी जाओ जाओ जाओ, एक्सपीरियंस लो कैसा करना है। कौन सा पैसा सांस लो छोड़ो नाइस सांस लो छोड़ो छोड़ो उसको अब्बा याद आ गई। अभी तो काफी पहले से मैं बहुत स्ट्रेस ले रहेगा ना सारा छोड़ो ज्यादा है खींचे हो कैसे ज्यादा है तो गाइस अल्हम्दुलिल्लाह से हो चुका है। आप लोगों ने देख ही चुके हो कि हम लोग का रिएक्शन देख के कि हम लोग कैसा मतलब आवाज आ रही थी वो टाइम पे, क्योंकि इतना रिलीफ फील हो रहा था ना, आप लोग को बता नहीं सकते। मतलब तन्वीर बाग के हाथ में जादू है कसम से यार। और तुमने जो तरीके से किया हो ना वो एकदम सुकून मिल गया दिल को। अलग ही था, मतलब अलग ही, वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे, वो फील ही था। मतलब ऐसा था एकदम हेवन में आ गए, हाँ जन्नत में आ गए। हेलो नहीं कसम से ऐसी ही फील हुआ। मतलब तुमने करे ना वो टाइम पे ऐसा लगा कि कुछ हो गया, अच्छा हो गया, दिल ऐसा खुल गया। हाँ 2 सेकंड के लिए तो मैं शुरू हो गया था, ये क्या हुआ, तो शर्म हो गया, ये फूट गया है। हाँ, तुम्हारे को वो था ना क्या? ड्रीम हाँ ये तो कोई ठीक था, करे मेरे को। कोई करे मेरे को। ये ना क्या करते थे पता है, ये वीडियोस देख के हम लोग पे एक्सपेरिमेंट करते थे, और तुम्हारे ये दुख रहा है हम लोग कर दो। और इनके करने में माशाल्लाह बहुत फर्क है। नहीं करना चाहिए। सबलक्सेशन हो सकता है आपका, जो हड्डी के बीच में कार्टिलेज होता है वो इसीलिए होता है कि आपको कुशनिंग दे। आप अगर इतने जोर से झटका दोगे तो कुशन कम हो जाएगा। हाँ देखिए अभी नहीं करना। हाँ, सही है। थैंक यू सो मच ना करने के लिए। और उन्होंने मेरे को फिजियोथेरेपी भी करी, जिससे मेरे हाथ में माशाल्लाह आराम है, क्योंकि मैं ये हाथ से ही ब्लॉगिंग करती हूँ, तो यहाँ पर जो रहता है ना वो प्रॉब्लम आ गई थी मेरे को, है ना, उससे सही हो जाएगा। कितने टाइम में सही होगा अभी ये हो जाएगा है ना? अभी तो माशाल्लाह बहुत आराम है। गर्दन में वो क्या है, ये हड्डी होती है, अच्छा। ये दूसरी हड्डी बीच में ऐसा कार्टिलेज रहता है। अच्छा। तुम्हारा क्या हुआ है कि एक बच्चा उठा तो कार्टिलेज थोड़ा बाहर आ गया वाह, है। ये तुम्हारी नस है हाँ। जो दब रही है, जो ये रेडिएटिंग कभी भी कोई बोलता है ना, यानी ये नस दब रही है, तो ये दब के कहाँ जाती है, पूरे हाथों में। हाँ ऐसा। और ये हाथ से ही बेबी उठाती हूँ ना, Yes, इसलिए और और अभी भी ज्यादा और उठाना ही है, और अब तो जैसे वेट बढ़ते जाएगा, तो हाँ। तुमको इसके साथ साथ मैं एक्सरसाइज दूंगी, वो भी करो, जी जी उससे तुम्हारा अल्हम्दुलिल्लाह हो जाएगा। इंशाल्लाह। चलो थैंक यू सो मच, हम लोग इतना स्पेशल टाइम दिया, हमारा ट्रीटमेंट किए। कोई नहीं, घर जैसे वाले तुम तो। तुम्हारे रिफ्रेशमेंट के लिए नहीं आप पियो। आप पियो। नहीं चाय नहीं कॉफी मैं कॉफी पी, बाहर कॉफी वो तो थोड़ी। थोड़ी पी बाकी तो ऐसा प्रॉपर वाला कुछ नहीं पिया, बनता है ना फर्स्ट टाइम तुम पियो बस मैं एक ही रहने दो, एक में ही पी लेंगे। नहीं पी पाएंगे। रहने दो। नहीं
चलो गाइस अभी जाते हैं अपने घर पर, क्योंकि आइजल भी वहाँ पर अकेली है। जो लिंक है इनका क्लिनिक अंधेरी में है, तो क्लिनिक पे आप लोग विजिट कर सकते हो। तो मैं इनकी लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी कि और भी वीडियोस देखना। जो हॉस्पिटल में एडमिट रहता है, ऑपरेशन का बोलता है डॉक्टर, तो वो सब भी ट्रीटमेंट ये करते हैं। उधर से डॉक्टर आते हैं ना पेशेंट्स आपके पास। जैसे स्लिप डिस्क वगैरह होता है, कमर में हड्डी नंगास दब गई वगैरह, दर्द वगैरह, जो भी ऑपरेशन वाले केसेस होते हैं, फ्रोजन शोल्डर, हाथ नहीं उठता है, ये सारी चीजें हम लोग ठीक करते हैं बिना ऑपरेशन वगैरह, बिना सर्जरी, बिना मेडिसिन। और ये सब आप लोगों की वीडियोस में दिख जाएगा, क्योंकि उन्होंने वो सब भी रिकॉर्ड करके डाले। इंस्टाग्राम की आईडी भी डाल दूंगी और यूट्यूब की लिंक भी डाल दूंगी, तो आप लोग डू विजिट करना इनकी क्लिनिक। गाइस हम लोग निकल चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह से हमारा ट्रीटमेंट जो है वो बहुत ही अच्छे से हो चुका है। दानिश को तो इतनी मज़ा आ गई है, पूछो मैं उसकी तारीफ़ कमी नहीं हो रही है मुझसे। मैं कभी भी बोल रहा बहुत मज़ा आई, बहुत मज़ा आई, बहुत मज़ा आई। हाँ मुझे पता है बहुत ज़्यादा मज़ा आ गई है। अभी नेक्स्ट टाइम फिर से आने वाले हैं हम लोग, कल या परसों नहीं हो, परसों आने वाले हैं, क्योंकि दानिश का जो थोड़ा सी पेन है वो पेन नहीं है। एक बार उन्होंने बोला कि एक बार कर लो तो एकदम रिलीफ हो जाएगा, दर्द एकदम हट ही जाएगा। तो माशाल्लाह गाइस आप लोग विजिट करना। अब जा रहे हैं घर पर हम लोग। गाइस हम लोग आ चुके थे घर पर और एकदम रिलैक्स फील कर रहे। अब जा रहे हैं डायरेक्ट सोने। तो व्लॉग इधर ही एंड करते। आई होप आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट एंड सब्सक्राइब।